अस्सलाम वालेकुम जी। ये मोहम्मद शाहिद साहब आए हैं हमारे पास और इन्होंने ये 2 बकरे परचेज़ किए हैं। हम इनसे पूछते हैं इनकी राय इनके बारे में। जी अंकल, कैसे लगे आपको? माशाल्लाह जी, अल्लाह ताला कबूल फरमाए, बहुत अच्छे हैं। हमने ख़रीद लिए हैं, आप लोगों की मेहरबानी है और आप लोगों की दुआ से अल्लाह मेहरबानी कर दिया है। तो बहुत अच्छे बकरे हैं और जिसको भी चाहिए आए, अभी भी काफ़ी मौजूद है। बहुत शुक्रिया अंकल, बहुत शुक्रिया। चलो आज मेहरबानी आप छोटे। शाहिद साहब के बकरे लोड हो रहे हैं गाड़ी में। जी